हेमगिर रे जेन जिलापाल जेन प्रकार नीति और नियम रखिथिले ए बीजीएमएस जेन माने गाड़ी मालिक संघ मानकर लगी कि 100 मीटर दूरता रे तुम्हें गाड़ी चलाबो केनसी गाड़ी कहा कि ओभरटेक नहीं करबे समस्ते निजर ठीक आकार चलबे कहिकरी कलेक्टर निष्पत्ति देथिले किंतु ए गाड़ी मालिक माने सबु बेले आमे बारंबार जतकी थर भी रास्ता रे दुर्घटना घटुछे मृत्युवरण करूछन सबु समय रे आमे दाबी जणेकी रखुछुं देखो तो आपनकर सामना रे ए गाड़ी रे पोस्ट साइड रे रेडियम निनो गाड़ी मालिक ये गाड़ी रे तार जीवन जीविका निर्वाह करे तार परिवार के पोषुछे किंतु गाड़ी रो आईन अच्छे जे जेते बेले कोयला परिवहन करी ट्रांसपोर्ट करबे से समय थी गाड़ी सफा थिबार कथा एकदम क्लीन थिबार कथा तो जदि एट गाड़ीटा मैला अच्छे जेते बेले दुर्घटना राति दुर्घटना घटी छेटा इने लाइट केनसी प्रकार तार सिग्नल लगी निनो जेते बेले लाइट पड़ी छे अकस्मात दुर्घटना घटुछे एंता बार बार प्रकार घटुछे तो आमे आशा करूछु सरकार के भी आमे अनुरोध करूछु इता स्थायी समाधान करूँ और ताहकर इटा तो आमर पब्लिक रोड है आमे आमर केतुटा भाई के एंता बलिदान देमु अंचल थी आ बलिदान दे थकलु ना आमर भाई मानकर जीवन अनेक थर गलान एंता कैंसी दिन निनो जे दुर्घटना रे आमर भाई मानकर गोटे जीवन नि जीवा तेणु करी सरकार के मुई अनुरोध करूछे ताहाकर जदि देश रो विकास चाहूछन आमे भी देश रो विकास चाहूँ किंतु जनकर जीवन के बलिदान देकरी न है ये गोल कॉरिडोर के ताहाकर अलगा रास्ता थी न कांज की से माने कॉन्फ्रेंस रिपोर्ट दर्शाई कि आम कोल कॉरिडोर ऑलरेडी कंप्लीट हो जाइए आम कोल कॉरिडोर रे ही ट्रांसपोर्ट करूँ गाँ भितर कोयला परिवहन नहीं नबार करके जेहेतु दर्शाऊन से मैंने ताकर कोल कॉरिडोर रे कोयला ट्रांसपोर्ट करूँ आमर रोड के छाणु कम से कम आमर भाई गुटे तार जीवन बचवा आ सबु बेले जेते बेले दुर्घटना घटवा से बेले आम आंदोलन के आसमु ताके छेकमु करमु किछि कहमु ताके किछि क्षतिपूरण दियो ताकर सुविधा करो जेते बेले कहमु ये सबु बेले ये आंदोलन करवाटा हमके माने टिके ठीक नहीं लागबार ताले सरकार माने स्थायी समाधान करूँ एटा ही मोर अनुरोध है आ जब तक इटा के उचित विचार नहीं करबे आमे ये आंदोलन के भंग नहीं करूँ ये सबु बेले काना जेते बेले जेन परिवार गोटे दुर्घटना घटी जीवा से परिवार तार जीवन जीविका सबू खत्म हो जी आज जेहेतु आमर ये बहन रो ताहकर हजबैंडटा जेन खराब हो गले रोमांच से तार आज छोटे छुआ अच्छे ये केन काय काम करी तार परिवार के प्रतिपोषण करवा इतार जदि आमर दाबी अच्छे इताके जेन कंपनी थी ये नियुक्ति दिया जाऊ ताके प्रत्येक मासे केनता तार 15,000 कि 20,000 जेनटा भी हो दरमहा आकार मिलू तार छुआ पिला के से पढ़े तार मनीष करि पारबा एटा होछि हमर प्रमुख दाबी।